बोट लाइफस्टाइल ने इंट्रोड्यूस किया है अपने ईयरडॉप्स सीरीज का एक नया ट्रू वायरलेस ईयरबड्स बोट ईयरडॉप्स 411 जो अपने प्रीडिसेसर के कंपैरिजन में बेटर बैटरी, बेटर कनेक्टिविटी और कुछ एडिशनल फीचर्स के साथ आया है। सो हे गाइस, दिस अजय एंड यू आर वाचिंग इन्फोटॉक द ओशन ऑफ नॉलेज। इन अ कंपैरिजन विद ईयरडॉप्स 211, 411 दिखने में काफी स्टाइलिश लगता है और इसकी कोहेसिव डिजाइन के साथ एर्गोनॉमिकली डिजाइन ईयर हुक्स आपके कानों में सिक्योर फिट देता है। बोट ईयरडॉप्स 411 में कनेक्टिविटी के लिए यूज किया गया है ब्लूटूथ वर्जन 5.0 जो आपको 33 फीट यानी 10 मीटर्स की सिक्योर रेंज देगी, जबकि इसके 10 mm हाई डायनेमिक ड्राइवर्स आपको देगी प्रीमियम HD क्वालिटी ऑडियो विद सुपर एक्स्ट्रा बेस। यानी ईयरडॉप्स 411 के साथ आपको मिलेगी एक डिसेंट ऑडियो एक्सपीरियंस। बात करें अगर इसकी प्ले टाइम की, तो ईच ईयरबड्स आता है 50 mAh की बैटरी के साथ जो नॉर्मली ऑन अ सिंगल चार्ज आपको 3.5 आवर्स की म्यूजिक प्लेबैक टाइम देगी, लेकिन इसकी 500 mAh कैपेसिटी वाली चार्जिंग केस की मदद से आप इन ईयरबड्स को एक्स्ट्रा 3 टाइम्स फुल्ली चार्ज कर पाएंगे। यानी ओवरऑल इसे आपको करीब 12 आवर्स की म्यूजिक प्लेबैक टाइम मिलेगी। और इस चार्जिंग केस की एक अच्छी बात यह है कि चार्जिंग के लिए ये सिर्फ 1 से 1.5 घंटा ही टाइम लेता है, यानी ये बहुत जल्द चार्ज हो जाता है। इसके अलावा फोन कॉल्स और वॉइस असिस्टेंट के लिए इसमें आपको इनबिल्ट माइक्रोफोन देखने को मिलेगी जो स्टीरियो साउंड सपोर्ट करता है, यानी फोन कॉल्स की ऑडियो आप दोनों ही ईयरबड्स में सुन पाएंगे। वहीं पे फोन कॉल्स और म्यूजिक को कंट्रोल करने के लिए इसमें आपको मल्टी फंक्शन बटन्स भी देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा ये ईयरबड्स IPX4 सर्टिफाइड है, यानी ये स्वेट एंड वाटर रेजिस्टेंट है और ये आपको 2 कलर ऑप्शन में मिलेगा, ब्लैक एंड व्हाइट, जिसे आप फिलहाल अमेजन इंडिया से 2999 रुपीज में खरीद पाएंगे। लेकिन देखा जाए तो इन माय ओपिनियन फीचर्स के हिसाब से इसकी कीमत काफी ज्यादा है, क्योंकि इससे बेटर ऑप्शन, बेटर बैटरी और बेटर साउंड क्वालिटी के साथ वो भी इससे कम कीमत में ऑलरेडी अवेलेबल है और जिसकी ऑलरेडी मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई है जिसे आप इस आई बटन में क्लिक कर देख पाएंगे। लेकिन फिर भी अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो इसकी बाय लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। देन प्लीज डू हिट द लाइक बटन एंड ऑल्सो डू शेयर योर व्यूज इन द कमेंट सेक्शन। So that's the wrap on this video. Thanks for watching.